जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आप अपने असम राइफल का टाइपिंग टेस्ट को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे आप अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं, आप कैसे कंपटीशन में एक कंपटीशन वाले माहौल के हिसाब से अपने आप के जो माइंडसेट है ना उसको आप तैयार करके कैसे आप फेस कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक अब डिजिटल का ज़माना है तो आपको उस तरीके से थोड़े अपने आप को परखना पड़ेगा, आपको टाइपिंग करना पड़ेगा। तो आपके लिए मैं एक यह सजेशन है जिसका टाइपिंग नेक्स्ट आने वाला है किसी भी चीज़ के लिए, चाहे हाई कोर्ट का आने वाला है अभी आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट जो यूपी हाई कोर्ट का है, तो उसका भी अभी पेपर और टाइपिंग साथ में ही होने वाला है। पेपर के 15 मिनट बाद आपका टाइपिंग होने वाला है। तो असम राइफल का टाइपिंग टेस्ट चल रहा है, जितने लोग कलर का फॉर्म भरे हैं और भी ऐसे चल रहा है। तो उसके लिए आप कैसे अपना स्पीड को इन्हेंस कर सकते हैं, कैसे आप अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं, तो उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप ये देखिए, यहाँ पे देखिए लाइव टेस्ट सीरीज सोनी टाइपिंग ट्यूटर को आप जा करके डाउनलोड कर लेंगे। अब डाउनलोड कैसे करेंगे, अब इसके लिए आपको जाना है अपने ब्राउज़र में चले जाइए, किसी भी ब्राउज़र में आप चले जाइए और वहाँ पे लिख दीजिएगा क्या चीज़ SONI सोनी टाइपिंग ट्यूटर लिख करके इंटर कर दीजिएगा। यहाँ इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा, ऑफिशियल वेबसाइट पे आ करके यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करने के बाद आप अपना इस तरीके से आ जाइएगा और अपना यूज़ करिएगा। तो हर एक डेट को आपका लाइव टेस्ट शुरू होता है और उसके 11 साढ़े 11 बजे के बाद ख़त्म हो जाता है। ये पूरा देखिए फ्री है। तो यहाँ पे आप कैसे अपने स्पीड को इन्हेंस करेंगे, देखिए यहाँ पे 11 दिसंबर, पहला चीज़ कि आपको एक कंपटीटर बनना पड़ेगा, यह नहीं अपोनेंट नहीं बनना पड़ेगा। और जो टेलीग्राम पे एक भाई साहब थे, अभी क्या नाम था, टेक्स्ट किया हम अपोनेंट है, वी आर अपोनेंट, नहीं अपोनेंट नहीं है, कंपटीटर की तरीके से रहिए। अब इसमें क्या कंपटीटर है, चलिए आप इस पे ध्यान दीजिए कि आप यहाँ पे देखिए कि देखिए इलाहाबाद हाई कोर्ट इंग्लिश का यहाँ पे है। तो इस तरीके से आप टेक टेस्ट यहाँ पे क्या लिमिटेड बैक स्पेस यानी कि अगर आप LIMITED लिख दिए फिर स्पेस दे दिए तो इसमें कुछ सुधार नहीं कर सकते हैं। इसको बोलते हैं लिमिटेड बैक स्पेस। फुल बैक स्पेस मतलब कि स्पेस देने के बाद भी आप बैक कर सकते हैं, वर्ड हाईलाइट नहीं होगा। और टाइम आपको 20 मिनट का दे दिया, एक बार आप शुरू कर दें, बीच में पॉज नहीं होगा, आपको सबमिट ही करना पड़ेगा। बीच में थोड़ा प्रॉब्लम आ जाएगी तो उसको आप इग्नोर कर दीजिएगा। यहाँ देखिए हिंदी के 1 2 3 हिंदी का रोज आता है। और यहाँ पे देखिए UPP उत्तर प्रदेश पुलिस ASI असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल का इंग्लिश का ये सब है। आप अपना यहाँ पे जा करके यहाँ पे आप जितना टेस्ट दिए रहेंगे, जिस डेट को आप अपना यहाँ से जाकर रिजल्ट देख सकते हैं। जैसे व्यू रिजल्ट पे किए, यहाँ पे सबका रैंक बताएगा, आपका एक्यूरेसी क्वालिफाइड कितना वर्ड पर मिनट, आपका यहाँ पे रैंक देखना चाहें तो इसका मेरा रैंक कितना 12वां है। तो आप 20 टॉप 20 पे करेंगे तो ये देखिए ये मेरा यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि कितना है। तो इस तरीके से आप एक कंपटीटर की तरीके से रहिए और सबको साथ में लेकर के चलिए। इस तरीके से देखिए क्वालिफाई, बीच में नॉट क्वालिफाइड, ये देखिए 34 वर्ड पर मिनट है, 1 वर्ड पर मिनट की वजह से इसी तरीके से आप लोग ये थोड़ा टफ भी आ जाता है। ये देखिए 378 प्लस इतना ये सब है। तो आप अपना इसी तरीके से तैयारी करते रहिए। यह बहुत ही अच्छा एक आपको मैं तरीका बता रहा हूँ। रोज़ इसमें आपका देखिए एक टारगेट हो जाएगा कि 10 मिनट ये हो गया। देखिए एक एक्सरसाइज 10 मिनट, 20 मिनट, 40, 50, 70, 90, 100, 110, 110, 5, 110, 120, 130, 40, 50, 55, 155 मिनट लगभग आप इस पे टाइपिंग करोगे। ये देख लो यहाँ पे 15 मिनट इसको आप जोड़ लो, 155 मिनट हो रहा है। 155 मिनट आप टाइपिंग करोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे एक आपका रहेगा कि हाँ मुझे करना है, नहीं तो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से ओवरऑल क्या कहने का मतलब कि इस तरीके से आप अपने टाइपिंग को बहुत ही अच्छे लेवल पे ले जा सकते हैं। यहाँ पे लिख दीजिए, अपना नाम लिख दीजिए, एडिट कर सकते हैं, इसको एडिट करके जो लिख देंगे वो नाम हो जाएगा। आप इस तरीके से आप ले करके चलिए। मेरा टेस्ट ID इसमें कुछ दिया होगा यहाँ पे, जैसे मैं ये देखिए टेस्ट ID 3685 पे यही है। इस तरीके से आपका भी जनरेट हो जाएगा और टेस्ट दीजिए जा करके, यहाँ से आपको पता चलेगा आप कितना पानी में कितना क्या है। देखिए 59 वर्ड पर मिनट, 71
यह है। एक बोल रहा था कि 45 वर्ड पर मिनट, मतलब कि कटाक्ष चेक कर रहा था कि इतना स्पीड आ जाएगा भाई। तो भाई देख लो, यह तुम्हारे सामने अच्छे अच्छे कितने धुरंधर पड़े हुए हैं, ठीक है। इससे भी अच्छा एक तो 71 इसमें किसी का मैं देखा था तो उसका 71 आया था। चलो उसी तरीके से आप अपना मेहनत करते रहिएगा। वीडियो तो अभी नहीं आ पा रही हैं, लेकिन तो वीडियो में कि आप तक मैं ऑथेंटिक वीडियो पहुंचाने की कोशिश करता हूं, इधर उधर का फालतू का वीडियो नहीं। आप भी ज़्यादा फालतू का इधर उधर मत लगिएगा। आप अपना पूरा अच्छे तरीके से मेहनत करिए, रनिंग करिए, जो आपको करना है अच्छे तरीके से हर एक चीज़ अपना करते रहिए। इसका मेल ID है, यहाँ से आप जा करके डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक उंक मिलेगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो आप इस तरीके से जा करके चेक कर लीजिएगा। और आपको मैं इंटरव्यू जल्दी ही लाने वाला हूँ। कैसे इंटरव्यू में लाऊंगा, कैसे आएगा, कुछ कैंडिडेट्स का आज है कितना आपका, ये देख रहे हैं 12 तारीख है, 12/2021 ये टाइम आपका ये जो हो रहा है। हाँ, तो क्या कहना था कि इंटरव्यू के लिए 13 तारीख को बच्चों का है, काफ़ी बच्चे हैं। तो जो भी होगा मैं आपको अपडेट मैं उनसे ला करके इंटरव्यू करने की कोशिश करूँगा, जितना हो सकता है पूरा रियलिटी में लाने की कोशिश करता हूँ। और अगर किसी का टाइपिंग टेस्ट हो गया या होने वाला है, वो मेरे मेल ID पे मेल कर सकते हैं। मेल ID क्या है, स्क्रीन पे आपके आ रहा है। टेलीग्राम पे आप आके टेक्स्ट कर सकते हैं। चैनल ये है, देखिए चैनल से आप जुड़ सकते हैं। चैनल नेशनल कोबरा कैडेट्स है। और यहाँ पे देखिए सभी लोग ये सब टेक्स्ट किए हैं। यहाँ पे पूजा कुमारी, प्रिया पासी, यहाँ पे ऐसे लोग हैं, अजय मेहता। तो इस तरीके से आप भी आकर के पर्सनल करना रहेगा तो कहाँ पे आइएगा आप। ये देखिए मेरा मोबाइल नंबर दिख गया तो इसको हटाना पड़ेगा, ब्लर करना पड़ेगा भाई। चलो यहाँ पे आप आकर के यहाँ से चैनल से जुड़ जाइएगा। चैनल का यह है, नहीं आप खुलता है तो आप सिंपल ही जा करके, बहुत लोग बोलते हैं कि आपका चैनल नहीं आता है, तो उसके लिए क्या करूँ। आप सिंपल ही जाना, क्या करना है, गूगल में नेशनल देखिए आ गया, मतलब सर्च किया गया था COBRACADETS टेलीग्राम लिख दीजिए। टेलीग्राम लिख करके इंटर करते ही ये आपका टॉप पे आपका ये टॉप पे तुरंत आ जाएगा। जैसे ही टॉप पे आएगा आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, आपका टेलीग्राम चैनल खुल के आ जाएगा। व्यू इन टेलीग्राम, आप जाके वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं ख़त्म करता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।